ये देखिए कॉन्गो में ऐसे तंदूरी चिकन बनता है। इनका चोला का स्टाइल देखिए। ये है अफ्रीका का कॉन्गो। यहाँ पे लोग चिकन को ऐसे डिजाइन में बनाते हैं और यहाँ पे इस तरह का चूल्हा यूज़ करते हैं चावल वगैरह रोटी सब्ज़ी बनाने के लिए। यहाँ पे गैस की बहुत कमी रहता है। इस कंट्री में गैस की प्रोडक्शन नहीं है, इसलिए लोग बाहर से इंपोर्ट करते हैं, जिसकी वजह से कि यहाँ पे ज़्यादातर लोग इस तरह का हीटर और इस तरह का कोयले का चूल्हा यूज़ करते हैं। थैंक यू।